तो भैया आ जा रहे हैं ऋषिकेश, अरीब जान लग रहे हैं नीलकंठ पे। और ये देखो कितना सुंदर नज़ारा भाई साहब, देखो वो बोटिंग करते जान लग रहे हैं। और ये है अपने साथ में अपने भाई संदीप, गल्लू और अभिषेक। तो भाई ये आड़े ऋषिकेश सारे एक नंबर आ नज़ारे आ रहे हैं भाई। तो भाई वो अपनी से कुट्टी खड़ी है भाई। तो भाई वे नीलकंठ पर जाने की तैयारी है, भोले बाबा ने मिले वहाँ, फिर आप मंसूरी चल लेंगे, मंसूरी चल लेंगे, जब शस्त्रधारा चल लेंगे भाई। भाई सारे घूम के आवेंगे। ये देखो भाई दोनों तो मिलते हैं अब बीच रास्ते में, कोई बढ़िया सीन आवा तो तुमने दिखावांगे। नीरज रणे पर आ गए हैं, या ले लिए टिकट। हेलो गल्लू भाई, चल लेंगे भाई। कैसा लग रहा है आपको नील झरने पे आके? आई एम फीलिंग वेल वंडरफुल। और अभिषेक गच भाई दोनों का स्कूटी में तो दोनों जनानियां भर का लागा बेटी तो दे। और लो भाइयों चल पड़े हैं नील झरने की तरफ टिकट लेके, और अब दिखाएंगे आपको नील झरने आदर्श। मिलते हैं। देखो भाई नज़ारा देखो, पहाड़ों का नज़ारा, पहाड़ी पहाड़ है। और ये गाड़ी आती हुई नील झरने बजा रही है भाई, गाड़ी गुड्डी। यार अभिषेक भाई कैसा है? तो भाई आ गए नील झरने पे, दिखाता हूँ। तो भाई नील झरना